गर्मियों में तो आम खाना सबको पसंद है। क्यों ना बनाते हैं आज आम से कुछ स्पेशल। तो नारियल ले लीजिए, उसमें आम काट लीजिए, उसके बाद उसमें हरी मिर्ची या लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं आप। उसके बाद उसमें जीरा ऐड कीजिए। उसके बाद उसमें आप थोड़ी सी रेड मिर्ची भी पाउडर डाल सकते हैं, पर अभी रामरस डालिए। उसके बाद उसका एक फाइन पेस्ट बना लीजिए। हाँ, मूँगफली डालना नहीं भूलना, इससे टेस्ट अच्छा आता है। पेस्ट बनाने के बाद हम एक कढ़ैया लेंगे, उसमें हम अब जीरा डालेंगे, उसमें थोड़ी सी कड़ी पत्ता भी डाल दीजिएगा, इसका टेस्ट भी अच्छा आता है। उसके बाद सारा मसाला ऐड करना है, उसके बाद ये पेस्ट ऐड करना है, उसको अच्छे से बॉईल होने देना है और जस्ट रेडी। राधे राधे।